दिस सिक्स फैक्ट यू मस्ट नो। हम सभी जानते हैं कि चॉकलेट हमारे सेहत के लिए हानिकारक है, लेकिन डार्क चॉकलेट कभी कभी फायदेमंद भी हो सकता है। नंबर 2, बुल्स हमेशा अपने सामने वाले के मूवमेंट पे अटैक करते हैं, न कि रेड शर्ट पहनने वाले पे। नंबर 3, हम सभी जानते हैं कि मोबाइल को ज़्यादा देर तक चार्ज करना हानिकारक है, लेकिन स्मार्टफोन चार्ज होने के बाद एक पॉइंट पे जाकर रुक जाता है चार्जिंग। नंबर 4, जब हम स्नीज करते हैं तो हमारा हार्ट रुकता नहीं है, बल्कि अपना रिदम चेंज कर लेता है। नंबर 5, विंटर सीजन में हम सोचते हैं कि टेम्परेचर चेंज की वजह से हम कोल्ड फील करते हैं, बल्कि ऐसा नहीं है, वायरस की वजह से हम कोल्ड फील करते हैं। नंबर 6, एक बहुत बड़ी अफवाह है कि आदमी गुस्से में हैंडपंप उखाड़ सकता है, बल्कि हकीकत एक एलिफेंट भी उसे हैंडपंप को नहीं उखाड़